Hello everyone. Let's solve some other questions of the CSRNet June 2019 paper. And these will be all 3.5 marks question, part B. And the question number for booklet B, 27th one is, a particle of mass m moves in a one dimension in the potential Vx is equal to kx raised to power 4, where k is greater than 0. Okay. At time t is equal to 0, the particle starts from rest at x equal to a. Okay, at t is equal to 0, the particle is at x equal to a and it starts from there. For bounded motion, the time period of its motion is, so time period hame batana hai, and we can assume this, since it is moving in a potential this type, and so we can assume it's a simple harmonic motion. So in a simple harmonic motion, the angular frequency is under root k by m, so which is 2 pi f, the angular frequency. So frequency aa jayegi 1 by 2 pi under root k by m, or we have to calculate the time period, which is the reciprocal of frequency, that will be 2 pi under root m by k. Okay, so now we can, and here the m is the mass of the simple harmonic oscillator and k is the force constant. So force constant hota hai hamare paas, which is d square v by dx square, the second order derivative of the potential. So pehle iska first derivative nikalte hain, dv by dx, which would be equal to 4 kx cube, aur yahan se agar isko 0 ke equal put kar denge, so hume point of stable equilibrium mil jayenge, theek hai. So iska point of stable equilibrium sirf x equal to 0 pe aayega, but hume nikalna hai at x equal to a, theek hai. It starts from x equal to a. Now हम second order derivative निकालेंगे, d square v by dx square 12 kx square. Now this would be equal to the force constant. So यही होता है force constant, तो हमारे पास आ गया 12 kx square. Now at x equal to a हमें निकालना है, so at x equal to a force constant क्या हो जाएगा? Simply यहाँ पे इसकी value put कर देते हैं, that is d square v by dx square at x equal to a, that will be 12 ka square. So time period hota, time period would be equal to 2 pi under root m by k. So 2 pi under root m is this only, and k humne yahan pe nikal liya, 12 k a square. So yahan se a yahan se bahar aa jayega under root k. So 2 pi by a under root m by 12 k. So time period is proportional to 1 by a, or a raised to power minus 1. So yahi pucha humse, a ke kis proportional mein, so it is proportional to a raised to power minus 1. So second option is correct. Let's see the next one. Question 33. So it is, consider a plane wire loop as an n-sided regular polygon in which r is the distance from the center to a vertex. So ek n-sided regular polygon hai, matlab polygon mein all sides equal hoti hain, aur kafi sari sides hain, jaise square is a polygon of 4 sides, so then 5, hexagon 6 ho jata hai, then iski n sides hain, theek hai, aise aise aise, and this is center, theek hai, aise ye n sided hai, and iska jo distance hai from the center to ek side pe wo r hai, theek hai. Hum assume kar lete hain, ek side pehle le lete hain, ek side humne ye aise le li, and this is the center O, and jo iska ek ye distance de rakha hai, r de rakha hai, r is the distance from the center to the vertex, theek hai. So r is the distance, so ye bhi r hoga. Okay, now next dekhte hain, if a steady current I flows through the wire, theek hai, ek steady current I puri wire se hum flow karwa rahe hain, the magnitude of the magnetic field at the center of the loop. So yahan pe hame magnetic field nikalni hai, theek hai. So pehle hum ek portion maine le liya, sirf ek side liya, ठीक है, दिस इज़ अ सिंगल साइड, एंड हमें मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे निकालने हैं. सो मैं इसकी मैग्नेटिक फील्ड, जो इस वायर में करंट फ्लो कर रहा है, एज्यूम ये यहाँ पे फ्लो कर रहा है, सो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी? आउटवर्ड, ठीक है, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, सो मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड होगी. सो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड, सो ये इसका हमें मैग्नीट्यूड बताना है. सो सिंस ये पूरा एंगल 2 पाई होता है, सिंस ये 2, ठीक है, 2 पाई होता है, सो ये एन साइडेड में डिवाइड है, सो ये एंगल क्या हो जाएगा, this whole angle would become 2 pi by n, ठीक है, n sided में divide है, so 2 pi by n हो जाएगा. now यहाँ पे हम एक perpendicular खींचते हैं, ठीक है, this is a perpendicular,
सो दिस परपेंडिकुलर इज़ डिवाइडिंग दिस एंगल इनटू टू हाफ्स, ठीक है. सो ये टू हाफ्स में डिवाइड कर रहा है. सो ये एंगल भी पाई बाय एन हो जाएगा एंड ये एंगल भी पाई बाय एन हो जाएगा. एंड दिस, लेट्स से दिस एंगल इज थीटा, ठीक है. दीज टू एंगल्स आर थीटा. एंड जो ये डिस्टेंस है फ्रॉम द सेंटर द परपेंडिकुलर डिस्टेंस, सो इसे हम से स्मॉल आर ले लेते हैं. नाउ हमें मैग्नेटिक फील्ड बताया ड्यू टू अ स्ट्रेट वायर. मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ स्ट्रेट वायर विच इज सबटेंडिंग एंगल यहाँ पे, ठीक है. यहाँ पे जो एंगल सबटेंड कर रहा है, दिस, लेट से दिस इज फाई वन, दिस इज फाई टू, ठीक है. मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ स्ट्रेट वायर सबटेंडिंग एंगल फाई वन एंड फाई टू एट दैट पॉइंट एंड एट अ डिस्टेंस, एट अ पॉइंट ओ विच इज डिस्टेंस आर फ्रॉम द वायर, ठीक है. इस वायर से इसका डिस्टेंस आर है. सो इसकी मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है ये हमें पता है. इसका फॉर्मूला म्यू नोट आई बाय फोर पाई आर साइन फाई वन प्लस साइन फाई टू, ठीक है. फाई वन एंड फाई टू आर द एंगल्स जो इसके एक्सट्रीम एंड यहाँ पे सबटेंड कर रहे हैं इस पॉइंट पे, ठीक है. जो इसके ये एंड्स हैं, दो एंड्स, दिस एंड इज सबटेंडिंग एन एंगल ऑफ फाई वन एंड दिस एंड इज सबटेंडिंग एन एंगल ऑफ फाई टू, ओके. सो दिस इज़ द फॉर्मूला एंड सो नाउ वी कैन कैलकुलेट. नाउ हमें ये जो है आर, हमें ये आर गिवन है. नाउ हम इसे इस आर में चेंज कर लेते हैं इस स्मॉल आर को. सो वी कैन राइट इन दिस ट्रायंगल, ये राइट एंगल ट्रायंगल है. सो साइन थीटा वुड बी इक्वल टू स्मॉल आर बाय कैपिटल आर, ठीक है. सो पी बाय एच, सो स्मॉल आर हो जाएगा आर साइन थीटा एंड दिस फाई वन एंड फाई टू यहाँ पे दोनों इक्वल हैं. फाई वन फाई टू यहाँ पे दोनों इक्वल हैं एंड दे आर इक्वल टू पाई बाय एन, ठीक है. ये टोटल एंगल टू पाई बाय एन था, टू एन साइड्स में डिवाइडेड था. ये पाई बाय एन हो जाएगा, ये भी पाई बाय एन हो जाएगा. सो दीज टू एंगल्स आर पाई बाय एन. सो मैग्नेटिक फील्ड वुड बी इक्वल टू म्यू नॉट आई बाय फोर पाई, इस स्मॉल आर की जगह हम लिख सकते हैं आर साइन थीटा एंड टू साइन पाई बाय एन प्लस ये भी साइन पाई बाय एन. सो यहाँ से टू साइन पाई बाय एन आ जाएगा. और वी ऑल्सो नो इस ट्रेंगल में सिंस ये फाई वन एंड फाई टू इक्वल हैं दोनों में ही, इसको हम एक फाई लिख लेते हैं कॉमन, ये दोनों फाई हो गए. एंड इस ट्रेंगल में हमें पता चल रहा है थीटा प्लस फाई टू सिंस ये 90 डिग्री है. सो इन दोनों का सम 90 डिग्री भी होगा, ठीक है. टोटल 180 डिग्री है. थीटा प्लस फाई वुड बी इक्वल टू फाइज, फाई वन और फाई टू सब इक्वल हैं. सो थीटा प्लस फाई वुड बी इक्वल टू 90 डिग्री. सो थीटा को हमें चेंज करना है. सो थीटा वुड बी इक्वल टू 90 माइनस फाई और 90 माइनस फाई इज पाई बाय एन, ठीक है. सो थीटा की वैल्यू हमारे पास ये आ गई. नाउ यहाँ पे हम पुट कर देते हैं म्यू नोट आई बाय फोर पाई आर साइन 90 माइनस पाई बाय एन, ठीक है. पाई बाय एन में हम चेंज कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे सारा पाई बाय एन में ऑप्शन दे रखे हैं. सो इंटू टू साइन पाई बाय एन. नाउ यहाँ से टू टू कट जाएगा. सो बी वुड कम आउट टू बी म्यू नोट आई बाय टू पाई आर एंड ये हो जाएगा कॉस पाई बाय एन और यहाँ पे ऊपर है साइन पाई बाय एन. सो साइन बाय कॉस वुड बी टेन. सो बी वुड बी इक्वल टू म्यू नोट आई बाय टू पाई आर इंटू टेन पाई बाय एन. नाउ ये हमने निकाली है सिर्फ एक साइड्स के लिए. सो देर आर एन साइड्स. सो एन साइड्स की क्या हो जाएगा, सिंपली एन से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है. सो दिस इज़ द आंसर. दिस इज़ द सो ऑप्शन फोर्थ. सो ऑप्शन फोर्थ इज़ करेक्ट. म्यू नोट एन आई बाई टू पाई आर इंटू टेन पाई बाई एन. एंड ये सिंपली हम अगर फोर साइड्स के लिए अज्यूम कर लें, अगर सिंपली फोर साइड्स एक स्क्वायर के लिए कैलकुलेट कर लें क्योंकि ऑल साइड्स इक्वल हैं. सो एक स्क्वायर के लिए हम अज्यूम कर सकते हैं एंड दिस इज़ द सेंटर ओ. ये आर दे रखा है, ये आर दे रखा है. सो ये हो जाएगा रूट टू आर क्योंकि ये 90 डिग्री होता है स्क्वायर में. सो ये हो जाएगा रूट टू आर एंड इसकी अगर मैग्नेटिक फील्ड निकाल लें, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है. सो
एंड ये जो मैग्नेटिक फील्ड आई है एंड टाइम्स होगी, क्योंकि हर साइड्स का जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो इनवर्ड ही होगी. सो सारी मैग्नेटिक फील्ड्स सिंपली एड अप हो जाएंगी. सो एंड टाइम्स हो जाएगी, एन म्यू नॉट आई बाई टू पाई आर. ठीक है, सो फोर साइड्स के लिए देखेंगे तो दिस इज़ आर एट अ डिस्टेंस. सो ये एज्यूम आर कर लिया. नाउ इसको हम चेंज करेंगे. सो आर वुड बी इक्वल टू, सो ये भी रूट टू आर होगा. सो ये सिंपली इसका हाफ हो जाएगा. सो आर वुड बी इक्वल टू आर बाय रूट टू. ठीक है, हाफ हो जाएगा सिंपली. सो रूट टू आर का हाफ डैट विल बी आर बाय रूट टू. सो आर यहाँ से निकल गया. नाउ मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी इस साइड की खाली. ठीक है, बी वन वुड बी इक्वल टू म्यू नोट आई बाय फोर पाई आर बाय रूट टू हो जाएगा. ठीक है, यही फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं इनटू साइन. और यहाँ पे ये सब टेंड कर रहा है 40, क्योंकि ये पूरा 90 डिग्री होता है. सो ये 45, ये भी 45 हो जाएगा. सो साइन 45 डिग्री प्लस साइन 45 डिग्री डैट विल बी इक्वल टू म्यू नोट आई बाय फोर पाई आर रूट टू. साइन 45 होता है 1 बाय रूट टू. सो ये टू टाइम्स हो जाएगा, 2 बाय रूट टू. सो म्यू नोट आई बाय दिस वुड कैंसल म्यू नोट आई बाय 2 पाई आर. एंड फॉर फोर साइड्स, क्योंकि ये चार साइड्स हैं, सो चार साइड्स का सबके मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड होगी. सो एड अप हो जाएगी. सो फोर टाइम्स बी वन हो जाएगा. सो फोर टाइम्स म्यू नोट आई बाय 4 पाई आर. सो ये हो जाएगा 2 म्यू नोट आई बाय पाई आर. ठीक है, एंड इसमें अगर हम ये सारे ऑप्शंस में एन इक्वल टू 4 पुट करके देख लेंगे, सो जोन सा सेटिस्फाई करेगा इसकी सेम वैल्यू आएगी. सो वही आंसर होगा. अगर फोर्थ में हम फोर्थ ऑप्शन में अगर हम पुट करें एन इक्वल टू 4, ठीक है, सो बी वुड बी इक्वल टू म्यू नोट एन म्यू नोट 4 आई हो जाएगा एंड 2 पाई आर इंटू 10 पाई बाय 4. 10 पाई बाय 4 1 होता है. सो बी वुड बी इक्वल टू म्यू नोट, सो 2 म्यू नोट आई बाय पाई आर विच इज़ द सेम एज एन इज इक्वल टू 4 जो यहाँ पे हमने निकाला. ठीक है, सो ऐसे भी निकाल सकते हैं. सो सिंपली फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट. सो लेट्स सी द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट 42-1 इज कंसीडर अ क्लासिकल गैस इन थर्मल इक्विलिब्रियम एट टेम्परेचर T1 एंड T2 वेयर T1 इज ग्रेटर देन T2. T1 इज लेस देन T2, सॉरी. विच ऑफ द फॉलोइंग ग्राफ्स करेक्टली रिप्रेजेंट द क्वालिटेटिव बिहेवियर ऑफ द प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन ऑफ द एक्स कॉम्पोनेंट ऑफ द वेलोसिटी. ठीक है, सो अकॉर्डिंग टू द मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ ऑफ वेलोसिटीज, जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन या प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन भी कह देते हैं, एक ही बात है. फंक्शन जो है PVX इज अ फंक्शन दैट इज इक्वल टू अंडर रूट m बाय 2 पाई KT इनटू एक्सपोनेंशियल ऑफ माइनस MVX स्क्वायर बाय 2 KT. ठीक है, दिस इज़ द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन एंड दिस इज़ द प्रोबेबिलिटी डैट अ मॉलिक्यूल विल हैव अ वेलोसिटी बिटवीन VX एंड V+DVX. ठीक है, सो दिस इज़ द प्रोबेबिलिटी. सो ये हमें मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ ऑफ वेलोसिटी कहते हैं इसे. सो दिस फंक्शन इज सिमेट्रिक. सो यहाँ से हमें फंक्शन से ही पता चल रहा है कि जो PVX है डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन इज सिमेट्रिक अबाउट द वैल्यू VX इज इक्वल टू 0. दिस इज सिमेट्रिक एट VX इज इक्वल टू 0, क्योंकि अगर हम इसकी मीन वैल्यू निकालेंगे सो ये 0 आएगी. दस इट इज़ सिमेट्रिक अबाउट X इज इक्वल टू 0. ठीक है, क्योंकि जब भी इसकी वैल्यू जो मीन वैल्यू है वो 0 आ रही है. एंड देन अनदर वन इज, और मीन वैल्यू निकालते कैसे हैं, इट इज़ सिंपली इंटीग्रल माइनस इन्फिनिटी VX dx. सो इसको हम अगर हम पुट करके निकालेंगे ये वैल्यू, सो ये वैल्यू आएगी सिंपली 0. सो सिंस द मीन वैल्यू इज 0, सो इट इज़ सिमेट्रिक अबाउट VX इज इक्वल टू 0. ऑल्सो यहाँ से हम ये भी देख सकते हैं P ऑफ माइनस VX वुड बी इक्वल टू P ऑफ VX. ठीक है, यहाँ पे VX को माइनस VX करेंगे सो सेम ही आएगा. सो यहाँ से भी पता चल रहा है सिमेट्रिक है अबाउट ओरिजिन. सो इन ऑप्शंस में से सिमेट्रिक पहले तो देख लेंगे. सो ये तो सिमेट्रिक है नहीं, सो इन तीनों में से कोई एक हो सकता है, ये सब सिमेट्रिक है. नाउ सेकेंड थिंग इज
The probability distribution function, probability distribution function is maximum. Maximum कहाँ होगा? जहाँ इसका first derivative zero होगा. So dpvx by dvx would be equal to zero और ये हमें दे देगा vx is equal to zero. ठीक है. So vx is equal to zero पे maximum जा रहा है वो. ठीक है. So vx is equal to zero पे maximum कहाँ कहाँ जा रहा है? यहाँ पे maximum जा रहा है और यहाँ पे maximum जा रहा है. So ये option भी eliminate हो गया ना, इन दोनों options में से देखना है. And the maximum probability हो क्या जाएगी? P max क्या हो जाएगा? सिंपली vx को यहाँ पे पुट कर देंगे ज़ीरो. सो हमारे पास ये टर्म पूरी वन हो जाएगी और ये आ जाएगा अंडर रूट m बाय 2πkt. सो p max इज प्रोपोर्शनल टू 1 बाय अंडर रूट t के प्रोपोर्शनल है. ठीक है. एंड हमें सिंस दे रखा है t1 इज लेस देन t2. सो जो p max है, जो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है, वो t1 की ज़्यादा होगी क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट के. सो t1 की प्रोबेबिलिटी जो मैक्सिमम है वो ज़्यादा होगी t2 टेम्परेचर से. ठीक है. सो यहाँ पे तो दोनों का सेम आ रहा है बट यहाँ पे डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पे ये t1 की है. सो t1 का ज़्यादा है एंड t2 का कम है, यही हमने निकाला है यहाँ पे. सो दिस इज़ द करेक्ट ऑप्शन. एंड एरिया अंडर द कर्व जो है वो भी सेम रहता है दोनों कर्व में. एंड एरिया अंडर कर्व यूनिटी इज़ ऑलवेज. ठीक है. दैट इज़ इंटीग्रल माइनस इन्फिनिटी पी वी एक्स डी वी एक्स वुड बी इक्वल टू 1. ठीक है. दिस इज़ ऑलवेज यूनिटी एरिया अंडर द कर्व फॉर ऑल टेम्परेचर्स T1, T2, T3. ठीक है. एंड दिस इज़ ऑलवेज 1. एंड ये जो कर्व है इसमें डाउट हो रहा था क्योंकि ये कर्व है, अगर हमें स्पीड दे रखा होता देन वी कैन अप्लाई मैक्सवेल्स बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ ऑफ स्पीड्स, क्योंकि स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती. वेलोसिटी, यहाँ पे वेलोसिटी पूछा है, सो वेलोसिटी नेगेटिव भी हो सकती है, इसलिए ये सिमेट्रिक हो गया. वरना अगर मैक्सवेल बोल्ट्जमैन स्पीड डिस्ट्रीब्यूशन लॉ अगर पूछते, मतलब स्पीड के लिए पूछते, सो ये कर्व आता. ठीक है. अदरवाइज दिस इज़ द करेक्ट ऑप्शन. सो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट फॉर दिस क्वेश्चन. लेट सी द नेक्स्ट वन. एन एसी सिग्नल ऑफ द टाइप एज शोन इन द फिगर इज अप्लाइड अक्रॉस अ रेजिस्टर आर इज इक्वल टू 1 ohm. सो रेजिस्टेंस 1 ohm दे रखा है. नाउ द पावर डेसिपेटेड अक्रॉस द रेजिस्टर बतानी है. सो पावर डेसिपेटेड निकालनी है. ठीक है. इट इज सिंपली VI और V2/R और I2R. ठीक है. एंड R1 दे रखा है यहाँ पे. नाउ हमें ये AC सिग्नल देखना है किस टाइप का है. नाउ AC सिग्नल इज यूजली ऑफ द फॉर्म VT इज इक्वल टू VM साइन हो गएगा T. ठीक है. नाउ यहाँ पे AC सिग्नल इस टाइप का दे रखा है. सो लेट्स सी. नाउ ये ज़ीरो से डिस्प्लेस हो रखा है. नाउ ज़ीरो की लाइन यहाँ पे है लेकिन इसको 3 volts यहाँ पे डिस्प्लेस कर दिया. ठीक है. मतलब इसमें एक DC कंपोनेंट भी है. अपार्ट फ्रॉम अ DC AC कंपोनेंट, इट हैज़ अ सम DC कंपोनेंट, इसलिए इसे 3 volt डिस्प्लेस कर दिया ज़ीरो से. ठीक है. नाउ सो ये किस टाइप का हो जाएगा? VM इज़ द एम्पलीट्यूड ऑफ द AC सिग्नल. सो इसका एम्पलीट्यूड पहले देख लेते हैं. सो 3 से 8 तक है. सो इसका एम्पलीट्यूड हो जाएगा यहाँ पे 5 volt. एंड सिंस यहाँ पे भी सेम ही होता है सो यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं. सो 3 माइनस ऑफ माइनस 2 सो 5 volt. सो 5 volt इज़ द एम्पलीट्यूड. सो VT बन जाएगा 5 sin ωt. ठीक है. प्लस द DC कॉम्पोनेंट, सिंस इसे 3 volt अप डिस्प्लेस करा है क्योंकि ये 3 volt ऊपर चला गया, सो ये +3 हो जाएगा. अगर ये 3 नीचे जाता, -3 पे चला जाता, देन ये -3 आता यहाँ पे. नाउ दिस इज़ द AC कॉम्पोनेंट एंड दिस इज़ द DC कॉम्पोनेंट. सो हमें सिंपली पावर निकालनी है. सो पावर इज़ सिंपली द सम ऑफ द टोटल पावर इज सिंपली द सम ऑफ द AC कॉम्पोनेंट एंड सम ऑफ DC. सो DC के लिए पावर क्या हो जाएगी? सिंपली V2/R. सो V यहाँ पे 3 है. सो 3 का स्क्वायर अपॉन R1 दे रखा है. सो 9 वोल्ट हो जाएगी. एंड AC के लिए पावर जो होती है वो होती है VRMS स्क्वायर अपॉन R. एंड VRMS होता है VM बाय √2, डैट इज़ द एम्पलीट्यूड बाय 2. सो VM बाय √2 एंड VM यहाँ पे 5 दे रखा है एंड दिस इज़ √2. सो 5 बाय √2 हो गया. सो यहाँ पे अगर पुट कर देंगे सो 25/2 इंटू R1 दे रखा है. सो ये हो जाएगा 12.5 वॉट. सो टोटल पावर वुड बी सम ऑफ दिस
9 plus 12.5, so that would be 21.5 watt. So this is the power dissipated across the resistor. So fourth option is correct here. So next one is, let Y denote the output in the following logical circuit, and if Y is equal to, so Y हमें दे रखा है, which is AB plus C bar D bar. The gates G1 and G2 must respectively be. So इन दोनों की बताना है कौन से type के gates हैं. Now सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हमें output मिल रहा है AB. तो ये यहाँ से आ रहा है, मतलब AB यहाँ से आ रहा है, and C bar D bar, और C bar D bar यहाँ से आ रहा है. सो यहाँ पे ये सिंपली बीच में सम हो रहा है, ठीक है. सो यहाँ पे पहले देख लेते हैं यहाँ से हमारे पास आ क्या रहा है. सो यहाँ पे सी हमने नो, सी और डी नोर गेट में लगा रखे हैं. सो यहाँ पे जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सी प्लस डी का बार, ठीक है. सो यहाँ से सी प्लस डी का बार आ रहा है. अगर डी मॉर्गन स्लो लगाएंगे, सो यहाँ पे हर जगह दोनों जगह डी मॉर्गन स्लो यूज़ होगा, डी मॉर्गन स्लो विच आर ब्रेक द लाइन चेंज द साइन. सिंपली ये शॉर्टकट है याद करने के लिए कि ए प्लस बी का अगर हम बार कर रहे हैं तो इस लाइन को कट कर दें, ब्रेक कर दें एंड चेंज द साइन. सो ब्रेक द लाइन चेंज द साइन. सो दिस इज हाउ इट वर्क्स. एंड ए इंटू बी का बार में भी सेम, ब्रेक द लाइन चेंज द साइन. सो ए बार प्लस बी बार. सो दीज आर टू डी मॉर्गन स्लो. सो इसमें यहाँ पे डी मॉर्गन स्लो लगाएंगे, सो ये हो जाएगा सी बार इंटू डी बार. सो यहाँ से सी बार डी बार आ रहा है जो हमें यहीं पे, ठीक है. सो यहाँ से सी बार डी बार आ रहा है, एंड देन यहीं आउटपुट में भी सी बार डी बार है, एंड बीच में प्लस का साइन आ गया. सो दिस मस्ट बी और गेट, ठीक है. एंड यहाँ से ए बी आएगा. सो बीच में क्योंकि प्लस का साइन है, सो ये और गेट ही होना चाहिए. सो जी टू मस्ट बी एन और गेट. सो सेकेंड ऑप्शन एंड थर्ड ऑप्शन में और गेट है, जो सेकेंड वाला है जी टू. सो पहले सेकेंड ऑप्शन चेक कर लेते हैं. इसने दे रखा है नोर गेट हो सकता है ये. सो यहाँ से सिंस ये नोट गेट है, ठीक है, ये नोट गेट है, सो ये हो जाएगा ए बार. यहाँ से आएगा ए बार, यहाँ से आएगा बी बार. एंड अगर इसमें हम जीवन में अगर हम यहाँ पे इसे एज्यूम कर लें कि ये नोर गेट है, सेकेंड ऑप्शन को कंसिडर करके अगर ये नोर गेट है, सो ये हो जाएगा गेट वन में जो आउटपुट आएगा That will be simply A bar plus B bar का होल बार, ठीक है. सो ये आउटपुट आएगा यहाँ पे A bar plus B bar, ठीक है, एंड का होल बार, क्योंकि ये नोर गेट एज्यूम कर रहे हैं. सो डैट वुड बी इक्वल टू, इसमें भी अगर हम डी मॉर्गन स्लो लगाएंगे, ब्रेक द लाइन चेंज द साइन, सो दिस वुड लुक लाइक दिस, ठीक है, एंड चेंज द साइन कर दिया. एंड बार का बार सिंपली वही हो जाता है, ए ही हो जाता है. एंड यहाँ पे भी सो A into B आ गया यहाँ पे. सो यहाँ पे ए इंटू बी ही चाहिए था, आउटपुट में भी ए इंटू बी है. सो ए इंटू बी यहाँ से आ गया एंड सी बार डी बार यहाँ से आ गया, और ये और गेट में आ गया. सो वाई वुड बी दिस. सो द करेक्ट ऑप्शन इज सेकेंड वन, नोर एंड और गेट, ठीक है. एंड अगर नैंड एज्यूम करते इसे, सो नैंड में क्या हो जाता, ए बार इंटू बी बार हो जाता का होल बार हो जाता, और ये यहाँ से आता, ब्रेक द लाइन चेंज द साइन. सो इससे ये आ जाता एंड देन ये ए प्लस बी बन जाता. सो आउटपुट में यहाँ पे ए प्लस बी आता, बट यहाँ पे कोई ए प्लस बी नहीं है, यहाँ पे ए इंटू बी है. सो डैट्स वाई इट वुड बी नोर गेट, ठीक. सो थैंक यू.